we were discussing about the National Mental Health Program and the District Mental Health Program. In the National Mental Health Program, the DMHP, I told you, when it was established in the 1982, first in the act implemented the firstly in the state of the Maharashtra. Second is the, we discuss about the objectives, aims, strategies, whatever, and the components of the program. Now, today we will discuss about the National Mental Health Policy. So, before discussing about the National Mental Health Policy, firstly we know what is the, we will discuss about the, what is the means of the policy. So, policy means, policy is the plan of action. Policy means it is the plan of action that is agreed and consented by the government and the company. Policy is any plan or any action. Those are formed by the government and the companies for the effectiveness of the work, for the implementation of the work, and for getting the result in a better manner from the side of the employee. First is the secondary thing is that we can say policy is the way of behaving that you think is the best in a particular situation. Policy means how to behave, how can you behave in a different situations in a best manner. That is known as the policy. Right now, we are this coronavirus. So, coronavirus related, you know, government ki policies banayegi ki social distance maintain karna hai, crowd nahi karna hai, every 2 hours per hand wash karna hai, koi bhi symptoms honi kar, government ko, jo bhi apne health professionals unko inform karna hai, whatever. These all are the policies for prevention and the control and of the coronavirus. So, it is the policy. Policy means any act, any regulations, those are formed by the government. First, second is the policy means, policy is the way of behaving that you think the best in a particular situation. Kisi bhi situation mein, aap kis tarikhe se sochte hain, ki aapna best word de sakte hain, that is the policy. Some government policy like tobacco control policy, vitamin vaccination policies, maternal and child health policies, whatever. So, policy is a framework. Policy is a system that provides the logical framework and the rationality of decision making capacity for the achievement of the objective, whatever. Policy means it is provide a framework and for decision making capacity and achievement of the objective. Policy एक प्रकार का framework होता है, on the behalf of that framework एक प्रकार का structure होता है, एक प्रकार का ideas होते हैं, on the behalf of that framework, that logical framework के structure we can achieve our objectives. It is one of the policy. Now we will discuss about the national health policy. So some health policies is, firstly we will discuss about the policy. Second is the health policy. Health policy is like tobacco control policy, vaccination policy, maternal and the child health policy, whatever. Now, we will discuss so about the National Mental Health Policy. National Mental Health Policy was firstly formulated in the 1983. सबसे पहले जो National Mental Health Policy थी, इसको 1983 में formulate किया गया for awareness of the mental illness to the persons in the society, the community person in the society. Second is the to aware about the mental health and the mental illness. Next is the improve the IEC services. Next is the improve and encourage the health professional for the research in the psychiatric nursing department. So these all are the about the National Mental Health Policy. In the National Mental Health Policy means it is the National Health Policy is formulated in the 1953, and now I mean there are so many changes that occur in the health sector. Next is the National Mental Health Policies. First is the first extension of the basic mental health care facilities at the primary level. First, the expansion of the basic mental health care facilities at the primary level. Primary level par, yani sub center level, CSC level par, hum kis prakar se health care, mental health care facilities provide kar sakte hain. इसके लिए हमको क्या करना है, इसके लिए जो हेल्थ सेक्टर है, जो हेल्थ प्रोफेशनल है, उनको मेंटल हेल्थ के
के बारे में, मेंटल इलनेस के बारे में ट्रेन करना, किस प्रकार के केसेस को आइडेंटिफाई करना, उनको काउंसलिंग सर्विसेज अवेलेबल कराना, व्हाटएवर एट द प्राइमरी लेवल। एंड इफ दे आर थिंकिंग ऑफ पेशेंट्स हु हैविंग द क्रॉनिक इलनेस, क्रॉनिक मेंटल डिसऑर्डर या साइकोटिक डिसऑर्डर या न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, ऑन द टाइम रेफर द पेशेंट्स फ्रॉम द प्राइमरी लेवल टू द सेकेंडरी लेवल एट द टर्शियरी लेवल। फर्स्ट इज द सेकंड इज द प्रोविजन फॉर कम्युनिटी हेल्थ केयर फैसिलिटीज एट द कम्युनिटी लेवल, प्रोवाइड द मेंटल हेल्थ फैसिलिटीज टू द पीपल एट द कम्युनिटी लेवल पर। इसके लिए कम्युनिटी मेंटल हेल्थ नर्स में एक अलग से कॉन्सेप्ट लाया गया, एक कम्युनिटी सेक्रेटरी नाम का एक अलग से कॉन्सेप्ट लाया गया। इसमें कम्युनिटी लेवल पर लोगों को मेंटल इलनेस के बारे में, हेल्थ के बारे में, उनके स्पेसिफिक बिलीफ्स के बारे में, मेंटल इलनेस से रिलेटेड डिसऑर्डर्स लाइक एज द पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है, ईटिंग डिसऑर्डर है, बिहेवियर डिसऑर्डर है, साइकोटिक डिसऑर्डर है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है, इन सब के बारे में लोगों को अवेयर करना। और सबसे ज़्यादा कि आप जनरल किसी भी मेंटल इलनेस को, किस मेंटल इल पर्सन को उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसको अप्रोप्रिएट ट्रीट और उसको क्या क्या गाइडेंस कर सकते हैं। सो कम्युनिटी मेंटल हेल्थ फैसिलिटी। नेक्स्ट इज द प्रोविजन फॉर द रिसर्च इन द फील्ड ऑफ साइकेट्री। राइट नाउ इट इज अ लार्ज लेवल इन द रिसर्च इन द सेकेंडरी डिपार्टमेंट। सो एनकरेज प्रोविजन फॉर द रिसर्च वर्क। सो वेन द रिसर्च वर्क विल स्टार्ट द वेन द रिसर्च एनकरेज द गवर्नमेंट फॉर द रिसर्च वर्क टू द हेल्थ प्रोफेशनल देन इट विल हेल्पफुल फॉर इनोवेशन या इम्प्रूवमेंट इन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द थेरेपीज लाइक द बिहेवियर थेरेपीज, ग्रुप थेरेपी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द प्रोसीजर्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द ड्रग्स दोज आर यूज्ड फॉर द ट्रीट द साइकेट्रिक इलनेस। सो इन जो प्रोविजन फॉर द रिसर्च इन द फील्ड ऑफ द साइकेट्री यानी कि रिसर्च वर्क को प्रोविजन करना या एनकरेज करना। नेक्स्ट इज द डेवलपमेंट ऑफ द कॉस्ट इफेक्टिव थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन सपोर्ट। डेवलपमेंट ऑफ कॉस्ट इफेक्टिव थेरेप्यूटिक यानी कि थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन विद द हेल्प ऑफ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द थेरेपीज, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द प्रोसीजर, प्रोवाइड द डिफरेंट प्रोवाइड द प्रॉपर ट्रीटमेंट्स टू द मेंटल इल पेशेंट्स इन द सोसाइटी। नेक्स्ट पॉइंट वाज द प्रोविजन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द ह्यूमन रिसोर्सेज। प्रोविजन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द ह्यूमन रिसोर्सेज मीन्स इन द पीएससी लेवल, सीएससी लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ट्रेन द पर्सन अबाउट द मेंटल हेल्थ एंड द मेंटल इलनेस इन्फॉर्म। इसके अलावा राइट नाउ देयर आर द सो मेनी एवेल्यूएशंस आर कमिंग, देयर आर द लैक ऑफ स्टाफ, द लैक ऑफ हेल्थ एक्सपर्ट हेल्थ पर्सन्स, वी कैन नॉट प्रोवाइड या नर्स कैन पॉलिसीज कैन नॉट इम्प्लीमेंटेड इन द प्रॉपर मैनर। सो अगर मैन पावर की कमी है या ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए रिसोर्सेज हैं जैसे कि न्यू टेक्नोलॉजी अवेलेबल कराना, न्यू आर्टिकल्स अवेलेबल कराना, इनको सर प्रॉपर रूप से इनको डेवलप करना मीन्स प्रोविजन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द ह्यूमन रिसोर्सेज। ह्यूमन रिसोर्सेज लाइक द मैन पावर, मटेरियल एंड द मनी पावर, इन सबके रिसोर्सेज के आधार पर मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करना और मेंटल इलनेस के चांसेस को डिक्रीज करना। नेक्स्ट वाज द प्रोविजन फॉर द कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एजुकेशन। कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एजुकेशन इन द कम्युनिटी एरिया, प्रोविजन फॉर द कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एजुकेशन यानी कि कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एजुकेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, नुक्कड़ नाटक के थ्रू, इसके अलावा सोशल ड्रामा, इन सब के द्वारा कम्युनिटी में जो पर्सन है उनको इस चीज के बारे में अवेयर करना कि मेंटल इलनेस क्या होती है, किन किन कारणों से हो सकती है, इस प्रकार के मरीज के अंदर कौन कौन से लक्षण पाए जाते हैं और इसके किस प्रकार से उनको पहचान सकते हैं, उसका उपचार संभव है। फॉर एग्जाम्पल एल्कोहलिज्म, एल्कोहलिज्म इज द कॉमन इन द कम्युनिटी एरिया। सो इन दिस कंडीशन विद द हेल्प ऑफ द नुक्कड़ नाटक, सोशियो ड्रामा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, चार्ट मॉडल्स, वी कैन अवेयर, वी कैन प्रोवाइड द कम्युनिटी मेंटल एजुकेशन इन द कम्युनिटी एरिया, मे बी इन द रूरल एरिया और मे बी इन द अर्बन एरिया। वी कैन अवेयर द पीपल इन द कम्युनिटी व्हाट आर द एल्कोहलिज्म, व्हाट आर द साइन सिम्टम्स ऑफ, व्हाट आर द इडियोलॉजिकल स्पेक्ट्रम ऑफ द एल्कोहलिज्म, साइन सिम्टम ईच एंड एवरीथिंग। सो व्हाट आर द स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, डिप्रेशन क्या है, डिप्रेशन के कौन कौन से कारण है, व्हाट एवर, यानी कि कम्युनिटी मेंटल हेल्थ एजुकेशन कम्युनिटी एरिया में जाकर प्रोवाइड करना। इन्वॉल्वमेंट ऑफ द प्राइवेट एंड द गवर्नमेंट एजेंसीज इन द मेंटल हेल्थ केयर, प्राइवेट या गवर्नमेंट एजेंसीज फॉर द मेंटल हेल्थ केयर, प्राइवेट एंड द मेंटल हेल्थ। राइट नाउ इन द इंडिया देयर आर सो मेनी प्राइवेट एजेंसी लाइक एज द मानव फाउंडेशन, नेक्स्ट इज द आशा कृपा फाउंडेशन, मानव फाउंडेशन, कृपा फाउंडेशन,
In the India, there are so many private agencies, those are working for the welfare of the mentally patient. भारत में ऐसी बहुत सारी private agencies हैं जो mentally patients की welfare के लिए अच्छे से work कर रही हैं, जैसे कि कृपा foundations, कृपा foundations, मानव foundation, कृपा foundation है, मानव foundation है, आशा किरण है, संजीवनी society है. These all are working for the welfare of the mentally patient. Mentally ill patients, इसके अलावा behavioral disorder patients, mentally incarnated patients and the whatever. And some international agency, कुछ international agency भी हैं, जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा WHO, World Health Organization, इसके अलावा American Red Cross Society, Child and Children Disaster Services, Society, Mental Health Association, International, all these things. WHO, American Society, next is the Children Disaster Services, Suicide Management Services, whatever. These all are required for the, these all agencies, be it the private agency, government agency, or international agency, whatever, these all are working for the welfare of the mentally ill patients. Next is the development of tertiary care center. Development of the tertiary care center. Care के बारे में आपको last class में बताया था कि care चार प्रकार की होती है. Primary level care, secondary level care, tertiary level care, primary, secondary, tertiary और quaternary care. सबसे पहले हम बात करते हैं primary care level. Primary care में क्या होता है? Just follow up करना, checkups करना और general supervision करना कि patient अगर mentally ill है तो उसको कौन कौन सा disorder हो सकता है, कोई disorder को identify करना इस condition में. But the secondary level care and the tertiary level care provide the best possible treatments at the hair center. These services are not available in the primary level at the bottom. So, provide the tertiary level care. In the tertiary level care, we can provide the treatment in the chronic condition. Example, अगर मान लो patient को catatonic schizophrenia है, या patient को अगर catatonic personality disorder है, या we can say the patient को is heavy chronic disorder है, paranoid schizophrenia है, तो इस condition में क्या होता है? ये chronic condition है, इस condition में patient को, या manic condition है patient को, या manic condition कोई sexual disorder appear हुआ है, इस condition में patient को special care, tertiary level care provide की जाती है, इसके लिए patient को hair center भेजा जाता है, और hair center, we can say hair center या specialized psychiatric hospital, psychiatric nursing home या experts के द्वारा उसको treatments और different types की therapies दी जाती है, जो कि primary level पर या district level पर possible नहीं. Next is the ensure the continuous online assessment. Right now, online assessment is also necessary for getting the different types of the data. Different types of the data को हम collect करने के लिए online assessment की particular area में जहाँ हम survey किया गया, तो वहाँ पर ये पाया गया कि यहाँ mental illness के chances कम हैं, ज़्यादा हैं, या mental illness में alcoholic patients ज़्यादा हैं, या suicide rates ज़्यादा हैं, या any condition. So, with the help of the online assessment of the mental health in the particular areas. Next is the generation of IEC program for the multidisciplinary collaboration. IEC, information, education and the communication. Generation, that means the development of the IEC program. सबसे पहले educate करना, IE यानी कि education, information or communication. Inform the community person. Inform in the person, maybe in the rural areas, urban areas, whatever. About the mental health, mental illness, signs and symptoms of the mental health and the mental illness, identification of the different types of the disorders, अलग अलग disorders को उनका identification करना और उसके base पर उसके किस प्रकार से रोकथाम की जा सकती है और किस प्रकार से उसका treatment दिया जा सकता है. First, next is the inform the challenges, inform the trends to the health persons about the all these things. First is the information, second is the educate the people, and next is the communication. Communication, information, education and communication. Communication between the health team members, psychiatric health जो team होती है, mental health जो team होती है, उनके बीच में communications करना, patient के साथ जो भी activity हो रही है, उनको एक साथ correlate करना, उनके like as the health team members, जो psychiatrist है, psychologist है, physicians है, psychiatric nurse है, general nurse है, इसके अलावा all these things. So these are social workers हैं, pharmacists हैं, dietitians हैं. So when they are providing the services at the community area, so on that time tolerate all these things in a effective manner. Next was the
provide the adequate fund for the community based mental health research project. जो भी community based mental health research project होते हैं उनके लिए proper fund available करवाना. Community based research products project like is the कि किसी particular specific area में particular age group में कि right now इस समय जो 16 to 22 years age group है उसमें इस समय alcoholism, tobacco consuming, substance abuse इस प्रकार के केसेस बहुत बढ़ते जा रहे हैं. तो इस प्रकार के एक रिसर्च को डेवलप करना, उसके लिए प्रॉपर फंड अवेलेबल कराना. जो कम्युनिटी मेंटल हेल्थ है कि मेंटल इलनेस या पर्टिकुलर डिसऑर्डर लाइक इज अ पर्सनालिटी डिसऑर्डर है, सिजोफ्रेनिया है, मूड डिसऑर्डर है, ईटिंग डिसऑर्डर है, बिहेवियर डिसऑर्डर है, इसके अलावा चाइल्डहुड डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है. इस प्रकार के केसेस के लिए ये पर्टिकुलर एज ग्रुप होना, इसके लिए पीक एज ग्रुप होता है कि उसमें इस प्रकार के केसेस होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं. तो इनके लिए प्रॉपर रूप से इसके लिए रिसर्च को एनकरेज करना, रिसर्च ग्रुप को एनकरेज करना और इसके लिए प्रॉपर फंडिंग अवेलेबल कराना. नेक्स्ट वाज द स्ट्रेंथ द मेडिकल कॉलेजेस इन द वेरियस प्रोग्राम एट द यूजी लेवल एंड द पीजी लेवल. स्ट्रेंथ द मेडिकल कॉलेजेस जैसे कि जो अंडर ग्रेजुएट कॉलेज एंड द पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजेस में जो मेडिकल कॉलेज है वहां पर मेंटल हेल्थ से रिलेटेड जो सर्विसेज हैं उनको डेवलप कराना. इसके अलावा मेंटल हेल्थ के लिए जैसे कि कल मैंने आपको नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम बताया कि डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ का जैसे साइकेट्रिक विंग एस्टेब्लिश किया गया, मेडिकल कॉलेजेस को अपग्रेड किया गया, वहाँ साइकेट्रिक के लिए मेंटल इलनेस के लिए बहुत सारी फैसिलिटीज अवेलेबल कराई गई, डिफरेंट टाइप्स की थेरेपीज के बारे में या प्रोसीजर के बारे में बताया गया, डिफरेंट टाइप्स की ड्रग्स को उसमें इंट्रोड्यूस किया गया. ऑल दिस थिंग मींस अपग्रेडेशन ऑफ द साइकेट्रिक विंग या वी कैन से अपग्रेडेशन ऑफ द साइकेट्रिक विंग इन द यूजी लेवल एंड द पीजी लेवल इन द मेडिकल कॉलेजेस. ऑल दिस थिंग अपग्रेडेशन ऑफ द साइकेट्रिक विंग एंड यूजी लेवल एंड द पीजी लेवल राइट नाउ द फॉर एग्जांपल इन द नर्सिंग सबसे पहले राजकुमारी अमृत कौर कॉलेज ऑफ में नर्सिंग में दिल्ली में सेक्रेटरी एमएससी सेक्रेटरी लाया गया. उसके अलावा जैसे अगर नर्सिंग के बारे में बात करते हैं तो नर्सिंग में जीएनएम में बीएससी में इन सब में सेक्रेटरी नर्सिंग को ऐड किया गया था. ऑल दिस थिंग्स. सो नेक्स्ट वाज द ऑर्गेनाइज द मेंटल हेल्थ सर्विसेज इन द डिफरेंट डिफरेंट एरिया. सो दिस ऑल सो दिस ऑल आर अबाउट द नेशनल मेंटल हेल्थ पॉलिसी. आई अगेन समराइज माय टॉपिक. पॉलिसी मींस पॉलिसी एक प्रकार से हम कह सकते हैं पॉलिसी इज द फ्रेमवर्क. पॉलिसी इज द फ्रेमवर्क या लॉजिकल फ्रेमवर्क दैट आर हेल्पफुल फॉर द डिसीजन मेकिंग एंड द अचीवमेंट्स ऑफ द ऑब्जेक्टिव. एक प्रकार का फ्रेमवर्क होता है जिसके द्वारा अपन अपना डिसीजन ले सकते हैं और अपने जो भी ऑब्जेक्टिव है उनको कवर अप कर सकते हैं. और फिर दूसरा क्या है पॉलिसी मींस इज द वे ऑफ बिहेविंग कि व्हाट यू थिंक द बेस्ट द पर्टिकुलर सिचुएशन. किसी भी सिचुएशन में इंडिविजुअल किस प्रकार से बेस्ट एफर्ट्स के साथ सोच सकता है इट इज नोन एज द पॉलिसी. नेक्स्ट इज द हेल्थ. सो सम हेल्थ पॉलिसीज लाइक एज द टोबैको कंट्रोल पॉलिसी है, पॉपुलेशन कंट्रोल, इसके अलावा वैक्सीनेशन पॉलिसी है, मेटर एंड द चाइल्ड हेल्थ पॉलिसी ऑफ वाटर. सो इन द हेल्थ पॉलिसीज फॉर्म ऑन द टाइम्स ऑफ कुछ रूल्स रेगुलेशंस ये सारी चीजें बनाई जाती है. जैसे कि अभी एक रिसेंट एग्जांपल है कि राइट नाउ सेंट्रल गवर्नमेंट का प्लान फॉर इंप्लीमेंटेशन ऑफ द पॉपुलेशन कंट्रोल पॉलिसी. अभी एक सेंट्रल गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि जनसंख्या नियंत्रण बिल या पॉपुलेशन कंट्रोल पॉलिसी के भी ऊपर प्लान कर. दीज आर द पॉलिसीज दैट आर यूजफुल. दीज पॉलिसीज आर यूजफुल फॉर द वेलफेयर ऑफ द ह्यूमन बींग्स. सो इसके लिए कुछ नेशनल मेंटल हेल्थ पॉलिसी जिसके लाइक इज द ऑब्जेक्टिव्स लाइक एक्सटेंशन ऑफ द मेंटल हेल्थ केयर, नेक्स्ट इज द प्रोविजन ऑफ द कम्युनिटी हेल्थ केयर फैसिलिटीज, नेक्स्ट इज द डेवलपमेंट ऑफ द कॉस्ट इफेक्टिव थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन, नेक्स्ट इज द डेवलपमेंट ऑफ द आईसी प्रोग्राम, नेक्स्ट इज प्रॉपर फंड फॉर द रिसर्च वर्क, इंक्रीज द रिसर्च, एनकरेज द रिसर्चर्स फॉर द रिसर्च वर्क इन द फील्ड ऑफ द सेक्रेटरी. ऑल दिस थिंग्स. सो दीज ऑल आर अबाउट द नेशनल मेंटल हेल्थ पॉलिसी.